अभी 6th गियर में एक बार खींचता हूँ। $90 bro, 95 वो। So welcome back to the channel everyone, welcome back to the another motor vlog. So पिछले वीडियो में जो माइक टेस्टिंग किया था, इस वीडियो में वही माइक टेस्ट और एक बार करने जा रहा हूँ मैं। ये एक्चुअली सिटी में कैसा साउंड आता है। अभी टाइम नहीं मिल रहा, दैट्स वाई इज ना वीडियोस रेगुलर, मतलब 2 दिन 3 दिन बाद ही आ रहा है। सो अभी देखेंगे वाइंड नॉइज़ आ रहा है कि नहीं, और हाईवे में सिटी में कैसा आउटपुट आता है, कैसा ऑडियो आउटपुट आता है। सो फिलहाल अभी टाइम हो चुका है 2 बज गए। अब, लेकिन अभी तक एज यू कैन सी सूरज उठा नहीं। वेदर बहुत ही कोल्ड है एक्चुअली। 2 दिन से सूरज मामा उठा ही नहीं। और कमेंट करके ज़रूर बताना वाइंड नॉइज़ आ रहा है कि नहीं। पिछली बार की तरह माइक भी सेम पोजीशन पे है और वाइज़र अभी बंद है। सो दिस इज़ श्रीपुर मोड़। एज यू कैन सी लेफ्ट साइड में मेरा गुंजन पार्क है, गुंजन इकोलॉजिकल पार्क, जो इस टाइम पे बहुत भीड़ रहता है। जिनको पता है क्यों भीड़ रहता है। एंड इसका अभी 6th गियर में एक बार खींचता हूँ। $90 ब्रो, 95 वो। ब्रो ऐसे राइड मत करना, सेफ राइड करना जब भी करना, ओके। जैसे मैं कर रहा हूँ ऐसा मत करना ब्रो, डोंट डू दिस, ओके। मैं जस्ट बताने के लिए हाथ जोड़ा था, आप लोग मत करना। पिछली बार तो ऑडियो अच्छा आया था एक्चुअली। मेरे ब्रीदिंग साउंड बहुत ज़्यादा आ रहा था। होपफुली इस बार ना आए। सो अभी थोड़ा टाइम मिला इसीलिए निकल गया। सोच लूँ एक वीडियो शूट कर लेता हूँ, रेगुलर तो रहना है ना। सो ये आ गए हम काली पहाड़ी मोड़। आपको सीधा एज यू कैन सी सीधा आपको धनबाद पड़ेगा और लेफ़्ट साइड में आसनसोल। सो यहाँ से हम लेफ़्ट लेंगे, ब्रिज के ऊपर जाएंगे। यहाँ से लेफ़्ट टर्न, थोड़ा शांत प्लेस पे जाते हैं। एक नया पुल बना है, सो वहीं पर चलते हैं। वहाँ से एक क्रॉस था, बट सो यही है गोप्रो का माइनर प्रॉब्लम बोलो या मेजर प्रॉब्लम बोलो, आई डोंट नो। गोप्रो ऑटोमेटिकली रिकॉर्डिंग स्टॉप कर दिया, आई डोंट नो व्हाई। ठीक है, मुझे जितना तक लगता है कि गोप्रो का जो वॉइस असिस्टेंट रहता है उसी की वजह से हुआ, आई थिंक। इसके बाद मैं एक सब्सक्राइबर से भी मीटअप हुआ था यार, उसका वीडियो भी रिकॉर्ड नहीं हुआ। सचिन अगर देख रहे हो वीडियो तो आई एम सो सॉरी ब्रो, अपलोड नहीं हो पाया क्योंकि रिकॉर्डिंग नहीं हुआ कुछ, ओके। सो नेक्स्ट अगर मीटअप हो तो ज़रूर डालूंगा वीडियो, बट इस बार क्या करें, रिकॉर्डिंग नहीं हुआ मुझे जितना तक
कि गोप्रो का जो वॉइस असिस्टेंट रहता है उसके वजह से ही एक्चुअली ऑटोमेटिकली स्टॉप हो गया, क्योंकि मैंने तो गोप्रो स्टॉप रिकॉर्डिंग भी नहीं बोला था, मैंने जस्ट क्रॉस बोला था। आई डोंट नो क्रॉस की वजह से हो गया होगा शायद। और इस यही प्रॉब्लम अगर किसी को आती है तो कमेंट ज़रूर करें, फिर पता चलेगा प्रॉब्लम है क्या, नहीं तो कभी भी बंद हो सकता है ऑटोमेटिकली। सो वॉइस असिस्टेंट अभी के लिए तो सो थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग दिस वीडियो, प्लीज़ डू सब्सक्राइब। Like you, be strong to hold the powers of the sun.